हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो हम आज लेकर आए हैं बाटिक मशीन 1850। ये ओरिजिनल मशीन है, इसका साउंड भी बिल्कुल नहीं है। थोड़ा आप देख लीजिए, इसका सिलाई भी करके दिखाते हैं आप। तो चलिए ये देखिए। तो मशीन में देख सकते हैं आप, कोई साउंड ही नहीं है। ये मशीन में बिल्कुल फ्रेश चल रहा है। आप इसका बाटिक भी देखिए, दोनों तरह एकदम सेम सेम है। मशीन इसका सिलाई देखिए, मशीन में कोई साउंड नहीं है। देखिए, हम इतना केडो मारे हैं बट एक बार भी सूता नहीं कटा है ये बाटिक मशीन में। तो आप लोग भी आइए, इसको विजिट करिए। एकदम कम प्राइस में, एकदम मार्केट से कम प्राइस में मिलेगा आपको। आप आइए और आके ले जाइए। बाकी जानकारी के लिए कॉन्टेक्ट नंबर है, आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं।